भैया ये मोबाइल देख दीजिएगा, तो 2 दिन पहले ऑनलाइन से लिया था। अभी कॉल करने से आवाज ही नहीं आ रहा है। भैया आपको ऑनलाइन से क्यों लेना चाहिए? आपके घर के पास में नेक्स्ट मोबाइल एंड वो अच्छे ट्रस्टेड दुकान है। यहाँ आपको ऑफर भी मिल जाता है, यूपीआई डिस्काउंट भी रहता है, गिफ्ट भी रहता है। फिर भी कोई नहीं, देख देता हूँ। छोटू ये देख दो। अरे भैया इस पे तो सब कुछ ठीक है। अच्छा सब ठीक है नहीं क्या? ठीक है, मेरे में फोन लगा के देखो तो। अच्छा हेलो हेलो, इसमें तो आवाज तो ठीक है। सही है। भैया बताओ किस कदर शांति है इस देश में। ओ भैया, भैया 1945 में थी ऐसी शांति। ओ भैया, ओ भैया, क्या आपका ये सब ठीक जोर से है? बोलो। सुनाई नहीं देता है क्या आपको?